हाँ दीदी। हम सारे दोस्त बाहर जा रहे हैं, मुझे आने में थोड़ा सा लेट हो जाएगा। आप टेंशन मत लो, प्लीज मम्मी को हैंडल कर लेना। आराम से आओ, बस मेरे लिए बर्गर मत भूलना। एक बर्गर नहीं 2 लेके आऊंगी, वो भी चीज वाले। ठीक है। इतनी देर हो गई, प्रीति अब तक आई नहीं। मम्मी वो दीदी की एक्स्ट्रा क्लास है ना, इसलिए थोड़ा सा लेट आएंगे। ठीक है। कितना लेट हो रहा है, मम्मी भी बार बार पूछ रहे हैं। एक काम करती हूँ, दीदी को ही फोन कर